हेलो दोस्तों, आपका मेरे यूट्यूब चैनल पहाड़ी कल्चर में बहुत बहुत स्वागत है। आई होप आपको मेरी पिछली रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। और मैं आज आपके लिए काढ़े की रेसिपी लेके आया हूँ, क्योंकि आजकल बरसात में मौसम चेंज हो रहा है, तो उसकी वजह से गले में खराश, खांसी, कफ और बुखार हो रहा है। तो उस वजह से मैं ये आपके लिए रेसिपी लेके आया हूँ बहुत आसान तरीके से, तो आप इसको घर में बना सकते हो। तो सबसे पहले हम आपको बताएंगे काढ़ा बनाने के लिए हमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत पड़ती है। सबसे पहले हमने हाफ टेबल स्पून हल्दी ली है। उसके बाद हमने ड्राई जिंजर पाउडर लिया है। अगर आपके पास ड्राई जिंजर पाउडर नहीं है तो आप सॉल्ट यूज़ कर सकते हो, ड्राई जिंजर या जिंजर भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद इसमें देखिए आप काली मिर्च, लौंग और स्टार एनालिसिस और ब्लैक पेपर, ये सब चीज़ें हमने यूज़ कर रखी है। अगर आपके पास सिर्फ लौंग और काली मिर्च है तो भी चल जाएगा। और ये देखिए यहाँ पे सॉल्ट है, ब्लैक सॉल्ट है और नॉर्मल सॉल्ट है। उसके अलावा हमने लिया है अजवाइन और उसके अलावा हमने लिया है तुलसी के पत्ते और तेज पत्ते। तो अब हम आपको बताएंगे कैसे बनाएंगे। सबसे पहले हम 2 कप पानी लेंगे। हम 2 कप के लिए बना रहे हैं। ये रेसिपी जो मैंने आपको बताई ये 2 कप के लिए है, तो 2 कप हम पानी लेंगे। ये हमने पानी उबालने रख दिया है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद हम जो देखिए ये आपका अजवाइन है, ये आपका लौंग, काली मिर्च है, इसको हम क्रश करेंगे, हल्के से क्रश कर देंगे ताकि इसका फ्लेवर अच्छे से आ जाए। तो ये हम पानी में डाल देंगे, देखिए हम पानी में डाल दिया। उसके बाद ये तुलसी और तेज पत्ता, इसको भी हम पानी में डाल देंगे। उसके बाद ये ब्लैक सॉल्ट एंड नॉर्मल सॉल्ट, इसको भी ये ड्राई जिंजर और ये आपकी टर्मेरिक पाउडर। तो अब हम इसको 5 मिनट के लिए उबालने रख देंगे, जब तक ये अच्छे से इसका कलर नहीं आ जाए और पानी थोड़ा सा हमारा लेवल कम ना हो जाए। तो दोस्तों देखिए हमारा काढ़ा उबल चुका है और थोड़ा काफ़ी कम हो चुका है, थोड़ा गाढ़ापन भी आ चुका है इसमें। तो अब हम इसको छानेंगे और उसके बाद हम इसको थोड़ा सा ठंडा करने के लिए रख देंगे और उसके बाद इसको पिएंगे। और आप देखना इसको बहुत फ़ायदा होता है, इम्यूनिटी बूस्टर होता है और आपका सर्दी जुकाम सब गायब हो जाएगा। आप 1 हफ्ते तक इसको पीते रहिए। हम इसको 1 कप में छान देंगे। और ये देखिए हमारा काढ़ा तैयार। थैंक यू दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग आवर वीडियो। प्लीज़ लाइक एंड शेयर।